بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فعن عبد الله ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم استحيوا من الله حق الحياء قالوا يا رسول الله إِنَّا لَنَسْتَحْيِي مِنَ اللَّهِ وَمِنَ اللَّهِ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ فَقَالَ لَيْسَ ذَاكَ إِنَّ الْإِسْتِحْيَاءَ مِنَ الْحَقِّ إِنَّ الْإِسْتِحْيَاءَ مِنَ اللَّهِ حَقَّ الْحَيَاءِ أَنْ تَحْفَظَ الرَّأْسَ وَمَا وَعَى وَتَحْفَظَ الْبَطْنَ وَمَا حَوَى ومن وذكر الموتى والبلا ومن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا من فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم سامعین ہم نے آپ حضرات کے سامنے سنن ترمذی مسند احمد بن حنبل شعب الایمان للبیہقی اور حاکم کی میں نے ایک حدیث طرح پڑھی ہے اور آج اسی حدیث پر ہم گفتگو کریں گے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے حدیث بڑی اہم ہے بلکہ ہمارے بعد اسلاف یہ کہا کرتے تھے اس حدیث کے بارے میں جو میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی اس حدیث کے متعلق اسلاف کہا کرتے تھے مستحب یہ ہے کہ اس حدیث کو اکثر و بیشتر لوگوں کو سنائی جائے بیمار ہو یا صحت مند ہو امیر ہو یا غریب ہو ہر انسان کو بار بار یہ حدیث سنائی جائے ماں باپ اور ذمہ داروں کا کام یہ ہے کہ اپنے اہل و عیال اور بال بچوں کو یہ سنائیں اللہ تعالی ہم تمام ساتھیوں کو جیسے یہاں سننے کی توفیق دی ہے یہاں سے جانے کے بعد بھی سننے سنانے کی توفیق نصیب فرمائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث کے اندر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا لوگو استحیوا من اللہ حق الحیا تم اللہ تعالی سے اتنا حیا کرو جتنا حیا کرنے کا حق ہے اسلام میں حیا اور شرم کا بڑا اونچا مقام و مرتبہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا الحیاء من الایمان حیا ایمان کا ایک بڑا حصہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث الایمان بضع و سبعون شعبہ ادناها لا اعلاها لا اله الا الله وادناها اماطه الاذى عن الطريق والحیاء شعبۃ من الایمان اے لوگو ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں سب سے بڑی شاخ ایمان کی ہے لا الہ الا اللہ پھر فرمایا وادناها اماطه الاذى عن الطريق
और सबसे अदना दर्जे की शाख ये है कि रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटा करके रास्ता साफ कर दिया है। आपने साथ रमाया फिर वल हया शुअबतु मिनल ईमान। और लोगों याद रखना हया ईमान की एक अजीम तरीन शाख है। आप जरा सोचें 70 से ज्यादा शाखों में सिर्फ नबी अलैहिस्सलाम ने 3 शाख का नाम लिया। सबसे अदना ला आला ला इलाहा इल्लल्लाह और सबसे अदना इमातुल अदा अनित तरीक और फिर एक तीसरी का तस्करा किया। लोगों सबसे बड़ी और सबसे छोटी शाख तो तुमने समझ सुन लिया लेकिन ये भी याद रखना एक शाख है बड़ी अदीम तरीन क्या वल हया शुअबतुन मिनल ईमान। हया ईमान का बहुत बड़ा हिस्सा है। नबी अलैहिस्सलाम ने बाद हदीसों में ईमान हया को सरापा ईमान करार दिया। उसकी वजह क्या है कि उसकी वजह सिर्फ ये मेरे भाइयों कि दोनों का काम असल में एक है। हया और ईमान दोनों का काम एक है। वो कैसे दोनों का की तासीर दोनों की खासियत और दोनों का काम ये है कि इंसान को गुनाहों और बुराइयों से अल्लाह की नाफरमानी से रोक दे बचाए। तो जिस तरह से इंसान का ईमान इंसान को बुराई से रोकता है ऐसे इंसान के अंदर अगर हया है तो इंसान को की हया हया भी इंसान को बुराई से रोकती है। इसीलिए गालबन सही मुस्लिम की हदीस नबी अलैहिस्सलाम ने जो इशारत रमाया अल हया व मिनल ईमान ईमान का एक हया ईमान है। उसकी वजह ये है गालबन इसीलिए कि चूंकि दोनों का काम एक था ईमान और हया का गालबन इसीलिए नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया सही मुस्लिम की हदीस ऐ लोगों दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने जितने अंबिया को मबऊस फरमाया था दुनिया में जितने भी नबी और पैगंबर आए हर नबी एक पैगाम ईमान के साथ साथ ऐसा लाया था जो हर नबी लेके आया। किसी नबी को उस पैगाम से अल्लाह ने छोड़ा नहीं कि अपनी उम्मत को यह पैगाम पहुंचाओ। यानी जिस तरह से तौहीद ईमान लेकर के तौहीद रिसालत ऐसे एक तीसरी चीज और अल्लाह ने अपने तमाम नबियों को लेकर के भेजा तौहीद और ईमान के साथ। वो क्या है इज़ा लम तस्तहये फसना माशे सही मुस्लिम की हदीस ऐ लोगों अपने अंदर हया पैदा करो। अगर हया नहीं तुम बेहया हो गए तो जो मर्जी हो तुम कर डालो। अगर तुम बेहया हो गए तो अब तुम्हें किसी बुराई से रोकने वाली कोई चीज नहीं है। अल्लाह ताला हम सब के अंदर हया पैदा कर दे। जब आपने साथ रमाया ऐ लोगो इस्तहयु मिन अल्लाह हक्कल हया ऐ लोगो इस्तहयु मिन अल्लाह हक्कल हया तुम लोग अल्लाह ताला से इतनी हया करो जितना हया करने का हक है। आम हया काफी नहीं है। इस्तहयु मिन अल्लाह हक्कल हया तुम लोग अल्लाह ताला से इतनी हया करो इतना हया तुम्हारे अंदर आए जितना हया करने का हक है। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं हम में से हर आदमी हया करने वाला था चूंकि बेहयाओं का जमाना नहीं था तो बात का जमाना हुआ कि इंसानों की बेहयाई से शैतान वो जानवर भी शर्मा जाए। समझ गए ना हया का जमाना था। पांव तले जमीन या रसूल अल्लाह इन्ना लनस्ताई मिन अल्लाह वलहम्दुलिल्लाह हम में से कोई बेहया नहीं अल्हम्दुलिल्लाह हम सब के सब लोग हया करने वाले हैं। आने फरमाया लैसा ज़ाका हया तो है तुम्हारे अंदर मैं बेहया तुमको नहीं कर हया है लेकिन हया का मतलब जो तुम समझ रहे हो वो नहीं है। लैसा ज़ाका हया जिस हया का मैं तस्किरा कर रहा हूं वो हया वो नहीं है जो तुम्हारे अंदर पाई जाए जिसको तुम हया समझते हो। लई सदा का तुम्हारे अंदर हया है लेकिन मैं जिस हया का हुक्म दे रहा हूं वो हया वो नहीं है जिसको तुम समझ रहे हो। फिर क्या है अल हया हया का हक क्या है
फिर आपने आगे इरशाद फरमाया कि चार चीजें हैं, कितनी? चार चीजें हैं, जिसने अपने अंदर ये चारों चीजों को पैदा कर लिया वो अल्लाह ताला से हया करने का हक अदा कर दिया। अल्लाह ताला से दुआ करो वो सारों चारों चीजें हमारे अंदर आ जाएं। आने फरमाया लई सदा का, भाई तुम बहुत कुछ बुरा हया करते हो लेकिन जो हया मैं कह रहा हूं वो चार चीजों के बगैर वो हया तुम्हारे अंदर पैदा नहीं हो सकती। क्यों? फइन्नल इस्तेहया मिन अल्लाह हक्कल हया, जितना तुम समझ रहे हो उससे अल्लाह ताला के हया का हक अदा नहीं होता। अल्लाह ताला का के हद से हया का अगर कोई हक अदा करना चाहता है तो चार चीजें अपने अंदर पैदा करे। नंबर एक, तहफदर फल्यहफदिर रअस वमा वअ, चाहिए कि अपने सर की हिफाजत करे और सर के साथ जुड़े हुए जितने आवा हैं उनकी हिफाजत करे। सर है, अब सर से जुड़ी हुई चीजें कितनी हैं? आंख, कान, दिमाग और जबान। आंख, कान, जबान और मुंह। मुंह भी तो है ना, जबान के साथ साथ मुंह भी जुड़ा हुआ है। अगर मुंह नहीं तो जबान नहीं, मुंह मैं अलग कर दे रहा हूं वरना आपके नहीं जबान तो मुंह। मुंह, जबान, कान, आंख और दिमाग, खोपड़ी में जो मुख भरा हुआ है। अल्लाह अकबर, ये सारी चीजें किससे जुड़ी हुई हैं? साथ आने फरमाया फल यहफदिर रासा, उसे चाहिए कि सर की हिफाजत करे। सबसे पहले सर की हिफाजत, सर की हिफाजत क्या है? ये पेशानी वही झुके जहां अल्लाह ताला ने झुकने का हुक्म दिया है। ये पेशानी अल्लाह के अलावा किसी और के लिए झुक रही है, किसी जिंदे के लिए, किसी मुर्दे के लिए, किसी बुत के लिए, किसी सनम के लिए, किसी शजर के लिए, किसी हजर के लिए, किसी बुजुर्ग और वली के लिए, तो समझ जाओ कि बहरहाल हया तो दिल में है लेकिन हया का हक अदा नहीं हो रहा है। ये पेशानी अल्लाह के अलावा किसी और के सामने झुके नहीं, ये सर। फिर किब्र और गुरूर और तकब्बुर में सर ऊंचा ना करो, ये सारी बुराइयां किसकी हैं? सर की। फल्यहफदिर रासा, अपने सर को गैरुल्लाह के सज्दे से बचाओ, अपने सर को गलत जगह टेकने से बचाओ, अपने सर को किब्र गुरूर तकब्बुर से बचाओ, अपने दिमाग को किब्र गुरूर नुखूवत इनानियत से बचाओ। और किसको बचाना है मेरे भाई? अपने कान को, कान से की हिफाजत करो। क्या मतलब? इन कानों से वही चीजें देखो जिसके देखने की इजाजत अल्लाह ताला, इन कानों से वही चीजें सुनो जिसके सुनने की इजाजत अल्लाह ताला ने दी है, और कानों से जिन चीजों का सुनना हराम करार दे दिया है खबरदार उन तमाम चीजों को छोड़ो। जब तक वो चीजें नहीं छोड़ोगे, जब तक वो चीजें नहीं छोड़ोगे कभी अल्लाह ताला से हया का हक अदा नहीं होता। फल यहफदिर रअस वमा वअ, अपने कान की हिफाजत करो, इनसे वही चीजें सुनो जिसके सुनने में सवाब है, जिसका सुनना जायज है। उन तमाम चीजों का सुनना बंद कर दो जिनका सुनना अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है और नबी अलैहिस्सलाम ने गलत को मना किया है, ममनू करार दिया है। इसलिए कान की हिफाजत, इन आंखों का मामला आया, इन आंखों से भी वही सारी चीजें देखें जिनका देखना इस्लाम ने जायज करार दिया है, जिनका देखने का हुक्म दिया है। इन आंखों से अपने आप को, अपनी आंखों को उन तमाम चीजों को देखने से बचाओ जिन चीजों के का देखना हराम करार दिया गया है और जिन चीजों को देखने से इस्लाम ने आपको मना किया है। मेरे भाइयों, रब्बुल
العالمین نے فرمایا ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنہ مسئولا. اے لوگو یاد رکھنا, ان السمع یہ بے شک یہ کان, والبصر یہ آنکھیں, والفؤاد یہ دل, ان کو ایسا نہیں کہ اللہ نے دے دیا جیسے چاہو استعمال کرو. ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا, یقیناً ان تمہاری آنکھوں سے اور تمہارے کانوں سے قیامت کے دن پوچھا جائے گا کہ تم نے کہا کیا کیا سنا اور اپنی آنکھوں سے تم نے کیا کیا دیکھا. اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو اپنے آنکھ اور کان کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. پھر اسی میں میرے بھائیو زبان ہے, اللہ اکبر, اس زبان سے وہی بات کرو جو اللہ کو محبوب ہے, جس کی اجازت ہے, نبی نے جس کا حکم دیا ہے. اپنے اس زبان کو ان تمام چیزوں سے بچاؤ, یہی اللہ تعالی سے حیا کا حق ہے کہ اپنی زبان کو غلط استعمال نہ کرو. رب العالمین کا فرمان ہے ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. اے میرے بندو, اس زبان سے جو کچھ بھی تم ادا کرتے ہو, تمہارے زبان سے جو کچھ نکلتا ہے, یہ رائے گا نہیں جاتا, بلکہ یہ ساری چیزیں اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے کیا کر رکھا ہے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, تمہارے منہ سے جو کچھ بھی نکلتا ہے ریکارڈ کرنے والے فرشتے کہ اس کو ریکارڈ کر لیتے ہیں. کوئی بات آپ کی ضائع نہیں جاتی, ساری باتیں آپ کی محفوظ ہیں. یہ آپ کا موبائل, آپ کا ٹیپ ریکارڈ, یہ لاؤڈ سپیکر آج میں حفاظت کر رہا ہے, محفوظ رکھتا ہے آپ کی زبان کی. لیکن کرامن کاتبین کو اللہ تعالیٰ نے کرامن کاتبین کے ذریعے آپ کے ایک ایک حرف کو اللہ تعالیٰ نے جس دن زمین اور آسمان اور انسانوں کو پیدا کیا, اسی دن سے مقرر کر رکھا ہے کہ اس کے منہ سے نکلی ہوئی کوئی بات, اس کے زبان سے نکلا ہوا کوئی جملہ ضائع نہ جائے, سب ریکارڈ رکھو اور قیامت کے دن ہم اس کے بارے میں پوچھیں گے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. اسی لیے زبان کی بھی حفاظت ہونی چاہیے. اگر زبان کی حفاظت نہیں تو اس کا مطلب کہ انسان اللہ تعالی سے حیا کا حق ادا نہیں کرتا. پھر میرے بھائیو, اسی سر سے جڑے ہوئے آدھا میں منہ ہے, منہ سے انسان شراب پیتا ہے, اسی سے آب زمزم پیتا ہے, اسی سے کھندیر کھاتا ہے, اسی منہ سے, اور اسی منہ سے انسان حلال گوشت بھی کھاتا ہے, اسی منہ سے انسان غیبت جگلی بھی کرتا ہے, اور اسی منہ سے انسان قرآن کی تلاوت بھی کرتا ہے. یہ چمڑے کا منہ اور یہ دانت جو ہیں, پتا نہیں ان سے انسان کیا کیا کھاتا پیتا ہے, رشوت اس سے کھاتا ہے, سود اس سے کھاتا ہے, غیروں کا حرام مال اس سے کھاتا ہے. حرام مال کھانے والا, منہ سے حرام پینے والا, گویا کہ اللہ تعالی سے بے حیائی کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ سے حیا نہیں کر رہا ہے. یہ پہلی چیز ہے. فلیحفظ الرأس وما وعى. نمبر دو, ولیحفظ البطن, اور یہ دماغ بھی اسی میں ہے, دماغ اسی میں ہے نا, اس سے بھی اچھی ہی سوچ سوچو, شریعت کے مطابق سوچو, وہ چیزیں سوچو, بیٹھ کر کے بند کمرے میں وہ پلان بناؤ دماغ سے جو اللہ کو پسند ہے, جس سے اسلام کی سربلندی ہو, جس سے اسلام کو قوت حاصل ہو, جس سے مسلمانوں کو عزت نصیب ہو. بیٹھے بیٹھے دماغ سے بند کمرے میں ایسا پلان نہ بناؤ, اپنا اس دماغ, اپنے اس دماغ کو کسی غلط چیز میں استعمال نہ کرو جو آپ کے لیے بھی مصیبت بنے, گھر والوں کے لیے بھی مصیبت بنے, امت مسلمہ کے لیے بھی مصیبت بنے. جیسے آج آئے دن ہم اور آپ دیکھتے رہتے ہیں, خاص طور سے ہمارا نوجوان پتا نہیں کتنی کتنی غلط چیزیں سوچ کر کے, اس دماغ کا غلط استعمال کر کے پوری جماعت, پوری برادری, پوری امت کے لیے بدنامی اور تباہی کا سبب بن جاتا ہے. نمبر دو, وَلْيَحْفَظِ الْبَطْنَ وَمَا حَوَى, اپنے پیٹ کی حفاظت کرو اور ان چیزوں کی بھی حفاظت کرو جو تمہارے پیٹ کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. اب اس میں
आपका हाथ भी इतना निकाल देने के बाद हाथ भी पेट से जुड़ा, टांगे भी हाथ से जुड़ी, पेट भी पेट ही है और उसके अंदर दिल दिल जो है वो दिल, वो जो दिल है वो भी क्या है, पेट ही से जुड़ा हुआ है। अल्लाह, आपका मैदा जो है वो उसी से जुड़ा हुआ है, टांगे उसी से जुड़ी हुई हैं और शर्मगाह का कनेक्शन भी पेट ही से है। पूरी चीजों की हिफाजत इन हाथों से वही करो जिसमें अल्लाह की रिदा हो। अगर हाथों को गलत इस्तेमाल किया तो गोया कि अल्लाह ताला के से हया का हक अदा नहीं हुआ, हया किया लेकिन हया का हक अदा नहीं हुआ। मेरे भाइयों, हाथ और ज़बान ये बड़ी खतरनाक चीज है। नबी अलैहिस्सलाम सामने साथ रमाया, अल मुस्लिमो मन सलेम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान वो है जो अपने हाथ और अपने जबान के सर से दुनिया के सारे मुसलमानों को महफूज रखता हो। तो हाथ की हिफाजत, पेट की हिफाजत, हराम गेदा पेट में ना जाए। अगर पेट में गई हराम गेदा, उससे आपका जिस्म, आपकी औलाद का, आपके बच्चों का खून गोश्त पोस्त भरा, तो नबी रहस्त्रात्साम का फरमान, ला यदखुलुल जन्नत जसदुन गुदिया बिल हराम, उस वो जिस्म जन्नत में नहीं दाखिल हो सकता जिसकी परवरिश और नशोनुमा हराम गिदा से हो रही हो। अपने आप को हराम चीजों से बचाओ। आप हराम खाते हैं, अल्लाह ताला से बेहयाई कर रहे हैं, आप नमाज पढ़े नमाज कबूल नहीं, रोजा रखते हैं रोजा कबूल नहीं, हज में जाते हैं हज भी काबिले कबूल नहीं, दुआएं मांगते हैं दुआ कबूल नहीं की जाती। ये सारे मफासिद पैदा होते हैं जब इंसान अल्लाह से हया करके अपने पेट और जुड़े हुए आदा को बुराइयों से ना बचाए। नंबर तीन, तीसरी चीज, वल यदकुरिल मौत वल बिला। मेरे भाइयों, ये ऐसी जबरदस्त नसीहत, वल यदकुरिल मौत वल बिला, मौत कसरत से याद करो, मौत को अक्सरु हा जिक्र हा दे मिल लज्जात। ए लोगों, दुनिया की सारी लज्जतें और दुनिया से सारी बेरगबती पैदा कर देने वाली चीज को खूब कसरत से याद करो, यानी अल मौत। अल्लाह रसूल ने हाजिमुल लज्जात करार दिया है, सारी लज्जतों को तोड़ देने वाली चीज, कसरत से मौत को याद करो। और अगर मौत ना याद आए, अल्लाह रसूल का फरमान, अगर मौत नहीं याद आ रही है, इतने लोग मरने लगे, एक जमाना तो था आदमी मरने के बाद उसके रोकते खड़े होते थे, और आज तो आदमी गाड़ी के नीचे दबा मर रहा है, बचाने के बजाय ये क्या करें कि पहले मूवी तैयार करो, सबसे पहले दुनिया वालों को खबर हम भेजें। देखा आपने, बचाने की फिक्र नहीं है, बाप मर रहा है कलमे की तलकीन नहीं, दोस्तों को देख रहा मूवी तैयार करो बाप मर कैसे रहा है। इंसान को डर ही खत्म हो गया मौत का। वल यदकुरिल मौता, मौत को याद करो, फल यदहकू कलीलन वल यबकू कसीरा। लोगों, मौत को याद करो। आज मौत का यकीन तो है, मरना है यकीन है, देख रहे हैं, लेकिन मौत का खौफ दिल से निकल गया है, मौत का डर दिल से निकल गया है। अगर आप हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रदी अल्लाह ताला अन्हु के हालात को देखें कि सिर्फ मौत का तस्किरा आ जाए, कबर का तस्किरा आ जाए, इतना रोते थे हत्ता तबुल्ला लहियतहु, कि दाढ़ी आंसू से तर हो जाए। और आज हम लोग कब्रस्तान दफना भी रहे हैं तो बहरहाल हंसना बोलना, शिकवे शिकायत खत्म नहीं, दुनिया भी अभी भी कबर में है, लेकिन ये नहीं इंसान सोचता कि आज इसको हम कब्र में उतार रहे हैं और कल हमें भी ऐसे उतारा जाएगा, ये इंसान नहीं सोचता। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अगर मौत नहीं याद आती तो वल बिला, जरा मौत के साथ साथ बिला को याद कर लो। बिला, बा लाम और या खड़ालिफ वाली, बिला। बिला किसको कहते हैं? कम से कम इतना तो एहसास करो मेरे भाई, कब्रस्तान जाने की इसलिए बड़ी तलकी दी गई, क्यों? बेला किसको कहते? मौत। आर्थ कम से कम बेला तुम याद करो। बेला क्या है?
कब्र के सामने खड़े होकर के सोचो, आज माशाल्लाह एक हड्डी टूटती है तो यहां से लेकर के पता चला कि फ्रांस तक इलाज के लिए जाते हैं, हड्डी टूट गई है। यही होता है ना, प्लास्टर ये वो लाखों खर्च कर रहे हो, तभी तुम सोचते जिन हड्डियों की तुम हिफाजत कर रहे हो और जिस जिस्म की गोश्त और पोत गई, जिन बालों को आईने के सामने खड़े होकर के आधे घंटे तक सेट करते रहते हो, कभी सोचे इनका हशर क्या होगा? अल्लाह सुब्हान वल बिला, याद करो कि तुम्हारा जिस्म इस मिट्टी में सड़ जाएगा। किसी कब्र को खोद करके देखो, जिस मुर्दे को तुमने दफनाया था कब्र ने क्या हशर उसका किया। फिर जिस्म तो है ही है, ये तुम्हारी हड्डियां पूरी कब्र खोद डालो और हड्डी उठाओ, तुम्हारी हड्डी को मिट्टी ने कैसे बोसीदा बना दिया है। अल्लाहू अकबर। आने फरमाया अगर मौत नहीं याद आती तुम्हें तो मौत के बाद वाला मंजर तो याद कर, अपनी आंखों से देख ले कब्रस्तान जाकर के। और आज तो दुनिया के जो बड़े शहर हैं आप हजरात जानते हैं, 6 महीने के बाद कब्र 3 महीने के बाद खोद दी जा रही है, मालूम नहीं मालूम है। अब तो बाकायदा कफन खुशबू ओर नहलाना धुलाना सब कुछ के साथ आदमी कफनाता है, सजाया तैयार किया जाता है, तो उसके कफन में ऊपर नीचे वो दवा भी पाउडर भी डाल दिया जाता है जो ज्यादा दिन तक बाकी रखे सड़ा गला के बराबर कर दे। क्या ख्याल है आप, नहीं गुजरा है सब? कोई बॉम्बे वाला हो पूछो उससे, 3 महीने से ज्यादा कब्र नसीब नहीं है। कितने महीने तक? सिर्फ कब्र खोदो तो कभी खोपड़ी मिल रही है, सिर्फ खोपड़ी नजर आती है वरना पूरा जिस्म गायब है। सोचो जरा सा, सोचो, इस मुख दिमाग लड़ाओ। मैंने अपनी आंखों से देखा कब्र की जगह 3 महीने की दफनाई हुई कब्र मिली, और जब कब्र खोदी गई पुरानी तो पूरा जिस्म गायब है, सिर्फ ये हिस्सा है और फावड़ा उसी से टकरा रहा है। और जरा सोचो फावड़ा मारने से क्या टकरा रहा है? खोपड़ी पर। पता चला गोश्त पोत को ये ढांचा सरकर रह गया है। बस याद करो, आप फरमाते अगर मौत नहीं याद आती तो वल यज़कुरिल मौत वल बिला, मौत याद कर, अगर मौत नहीं याद आती, खौफ पैदा करती, तुझे नहीं सुधारती, तो कम से कम मरने के बाद कब्र तेरे जिस्म के साथ तेरा क्या हशर करेगी? अपने उस बुरे हशर को याद कर। अगर इतना ना किया तो गोया कि हया का हक अदा ना हुआ। मेरे भाइयों, आज इतना इंदास इन आदमी बिंदास हो गया, इतना बेखौफ व खतर कि कब्रस्तान की ज़ियारत के लिए जाता है तो हंसता जाता है, मोबाइल पर बात कर रहा है, बिजनेस कर रहा है, कारोबार कर रहा है, हंस रहा है, मजाक कर रहा है। अभी गनीमत है, वरना हमने तो बर्तानिया के अंदर देखा, वहां तो कोई परवाह ही नहीं, वहां तो मुर्दे को दफनाने के बाद प्लास्टिक का एक पंखा और क्या कहते हैं एक बैटरी लेकर के लगा दिया है कि अगर नीचे गर्मी होगी तो पंखा यहां से उनको फिट कर दिया, ऊपर से पंखा लगा हुआ है, मजाक बन गया। तो याद क्या होगा? वल यज़कुरिल मौत वल बिला, मौत को याद करो। अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह ताला से इतना हया करो जितना हया करने का हक है, तो तीसरी चीज क्या है? मौत को खूब याद करो, और मौत के साथ साथ कब्र तुम्हारे जिस्म के वल बिला, कब्र तुम्हारी कब्र की मिट्टी तुम्हारे कफन को, तुम्हारे जिस्म को, तुम्हारी हड्डियों को, तुम्हारे दुनिया भर के दुनियावी फैशन का क्या बुरा हशर करेगी, उसको याद कर। अल्लाह ताला सबको मौत याद करने की तौफीक नसीब फरमाए। मौत याद करने से मौत नहीं आती, मौत अपने वक्त पर आती है। नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में एक शख्स का इंतकाल हो गया, लोगों ने बड़ी तारीफ की, उसको बड़ा माशाल्लाह ऐसा था वैसा था, बड़ा नेक था। अल्लाह के रसूल ने दोस्तों एक ही चीज पूछी, अच्छा इतनी तारीफ कर रहे हो, हल काना यज़कुरुल मौत, वो मौत को याद करता था? अल्लाह के रसूल, नहीं, मौत को तो याद करते हुए मैंने नहीं देखा, नेक बहुत था लेकिन हमने देखा मौत को याद करते हुए, मौत से डरते हुए हमने तो नहीं सुना कभी।
آنے فرمایا سنو جاؤ جتنا اونچا تم بڑھا رہے ہو اگر موت کی فکر نہیں کرتا تھا موت نہیں یاد کرتا تھا تو قیامت تک اس درجے کا مستحق ہو ہی نہیں سکتا جتنا تم اس کو بڑھا رہے ہو. پتا چل گیا کہ قبر حشر جنت میں درجات بلند کرنے کے لیے موت کو یاد کرنا اور موت کی فکر کرنا بھی کیا ہے ضروری ہے. اللہ کے رسول نے حکم دیا اقیم الصلاۃ نماز پڑھو, اللہ نے حکم دیا, قرآن پاک نے ہمیں زکات کا حکم دیا, ویسے نبی نے ہمیں کیا حکم دیا اکثروا ذکر ہذہ اللذات, لذتوں کو توڑ دینے والی موت کو خوب کثرت سے یاد کرو. امام سفیان ثوری وغیرہ نقل کرتے ہیں بعض اسلاف ایسے تھے اگر موت نہ یاد آتی تو چلے جاتے قبرستان میں, قبر کے اندر لیٹ جاتے, وہاں لیٹ کر کے تصور کرتے ہاں آج گھر میں ہے, بنگلے میں ہے, بستر پر ہے, بیوی خدمت کر رہی ہے, نوکر ہمارے پنکھا جل رہے ہیں, اے اللہ کے بندے کہاں تو موت کو بھولا ہوا ہے, تیری اصل منزل تو یہ قبر کا ٹھکانا ہے. کتنا لوگ ہمارے اسلاف نو انشاءاللہ کبھی ہم بتائیں تذکرہ کریں گے ان کا, نواب صدیق حسن خان بھوپالی رحمت اللہ علیہ اتنے بڑے وقت کے امام پورے عرب اور عجم کو حدیث کے ذریعے انہوں نے خدمت کی, اتنے علماء پیدا ہو گئے. اللہ اکبر, موت کی اتنی فکر کہ واللہ زندگی بھر اللہ کے بندے نے اپنا مکان ہی نہیں بنایا. بھوپال جیسی ریاست کا, ہندوستان کی متحدہ ہند کی بڑی ریاستوں میں سے, مالدار ریاستوں میں سے بھوپال کی ریاست ہے, لیکن وہاں کا نواب وہاں کا بادشاہ زندگی گزر گئی لیکن مکان نہ بنا سکا. کیوں کیوں؟ فکر موت. اللہ اکبر. ایک دن کرائے کے مکان پر تھے, کھڑکی کے لیے کھڑکی لگی ہوئی تھی, گرمی کی شدت تھی, کھڑکی کھول دیا تاکہ ہوا آئے, بہت سارے لوگ ملنے کے لیے آئے, کچھ دوست احباب تھے آئے, آنکھوں میں آنسو آ گئے لوگوں کے, اس نواب صاحب کو دیکھ کر کے حضرت بیٹیوں کی شادیاں ہو گئی, بیٹے اپنے پیر پہ کھڑے ہو گئے, اب تو کم سے کم اپنے لیے ایک بنگلہ بنا لیتے, آپ کو کا پاس مال کی کمی کہاں ہے, آپ ایک بنگلہ بنا لیتے تاکہ پتا چلتا کہ آپ یہاں کے راجا مہاراجا اور نواب اور بادشاہ ہیں. نواب صاحب عالم دین تھے, اکثر ذکر ہذہ اللذات, اس حدیث نے انہیں مکان بنانے ہی نہیں دیا. کہنے والے مشورہ کرنے والے کو بلایا اور کھڑکی کھولی, کہا وہ قبرستان نظر آ رہا, کہا کہ ہاں وہ قبرستان مسلمانوں کا ہے, کہا تم ہم کو مکان بنانے کا مشورہ دے رہے ہو, اللہ کی قسم مومن کا اصل مکان تو وہ بن جائے وہ کمال ہے. مومن کا یہ مکان نہیں, بلکہ بعض لوگوں نے تو کہا کہ آپ اپنے دادا کے مکان میں ہیں, ہو سکتا ہے کہ اس میں بہت سارے لوگ جو دادا کے بنا ہوئے مکان پر آئے, بنایا دادا نے مکان چھوڑا وہ چلا گیا قبر کے اندر, باپ بھی قبر میں پہنچ گیا, اب باری پوتے کی ہے, مکان تو دادا کا بنایا رہ گیا لیکن مکان میں رہنا نصیب نہیں ہوا, چھوڑ کر کے وہاں چلا گیا, ہو سکتا ہے پوتے کے بعد پڑ پوتے کا حشر بھی وہی ہو. یہ ساری چیزیں ہیں جو انسان کو موت کی یاد دلاتی, فکر آخرت پیدا کرتی ہیں. نمبر چار اور آخری چیز آپ نے ساتھ رمایا, ومن اراد الاخرات, ومن اراد ال, تین ہو گئی نا, نمبر ایک فلیحفظ الرأس وما حوی, نمبر دو ولیحفظ البطن وما حوی, نمبر تین ولیذکر الموت والبلا, اور نمبر چار ومن اراد الآخرة ترک زینۃ الحیاۃ الدنیا, اگر جو آخرت چاہتا ہے, آخرت چاہتا ہے تو دنیا کی ہر وہ چیز اپنانے میں شرماتا ہے جو آخرت کی تیاری میں رکاوٹ بن جائے. اللہ اکبر, دیکھا اللہ کے رسول کا نصیحت, ومن اراد الاخرت ترک زینۃ الحیات الدنیا, جو آخرت چاہتا ہے اسے دنیا کی وہ ساری چیزیں زیب و زینت اور وہ سارے ٹیپ ٹاپ چھوڑنے پڑتے ہیں جو انسان کی آخرت میں رکاوٹ بنتے ہیں. اے طائر لاہوتی, اس رزق سے تو موت, ہاں بولو موت اچھی, جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی,
ऐसी दुनिया किस काम की जो हमारी कब्र को खराब करे। ऐसी दुनिया की वो माल दौलत, वो फैशन, वो तिजारत, वो कारोबार, वो दुनियावी चीजें किस काम की जिससे हमारी आखिरत मुतासिर हो। ऐ ताइर लाहूती, उस रिस्क से तो मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाद में कोताही। मेरे भाइयों, हमेशा इंसान को चाहिए कि वो दुनिया की सारी जेबो जीनत और दुनिया के वो सारे कारोबार और दुनिया की वो सारी तिजारत, सारी जमींदारी, सारी नेमतें जो इंसान की आखिरत को मुतासिर करने वाली हो, चाहे माल की शक्ल में हो या औलाद की शक्ल में, हमें उन तमाम चीजों को आखिरत के लिए तर्क कर देना चाहिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। ईमान वालों, खबरदार, ला तुल्हिकुम अमवालुकुम, खबरदार तुम्हारी तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद अल्लाह की याद में कोताही ना पैदा कर दे, अल्लाह की याद से तुम्हें गाफिल ना कर दे। लेकिन वमन यफ़अल ज़ालिका, और तुम में से जिसने ऐसा किया माल और औलाद के खातिर दीन को, आखिरत को तो छोड़ दिया लेकिन आखिरत के लिए दुनिया की कोई चीज ना छोड़ा, जिसने आखिरत को तरजीह दिया, इन्ना हाउलाई युहिब्बून अलआजिलता वयदरून वराअहुम यौमन सकीला। ये वो लोग हैं कि आजिलत को बड़ी पसंद करते हैं, आजिला को आखिरत पर तरजीह दिया। इन्नहाउलाई युहिब्बून अलआजिलता वयदरून वराअहुम यौमन सकीला। ये वो लोग हैं जिन्होंने आजिला को तरजीह दिया। किसको तरजीह दिया? आजिला दुनिया का एक क्या है, आजिला, चूंकि नकदी है हैं? और आखिरत सब क्या है, उधार है, यहां बिल्कुल फौरी पेमेंट है। एक बेबसी भी नहीं निकली, प्यास लगी है ना, इतना बड़ा पानी भी नहीं, जब तक उसको पैसा ना अदा कर दो, लेकिन नमाज पढ़े सब की आमद मिलेगा। इसलिए इसको आजला कहा जाता है, उसको आखिरत। इन्नहाउलाई युहिब्बून अलआजिलता वयदरून वराअहुम यौमन सकीला। आजला को बड़ा पसंद, नकदी दुनिया से बड़ी मोहब्बत है, और दुनिया की मोहब्बत में दुनिया को बरकरार रखते हुए इन्होंने आखिरत को ऐसा बुलाया कि सबसे खतरनाक बड़ा दिन जो है पीठ पीछे डाल दिया। वमन यफअल ज़ालिका फौलाइका हुमुल खासिरून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। जिसका माल, जिसकी औलाद, जिसके कारोबार अल्लाह की याद से मौत और आखिरत से गाफिलत पैदा कर देते हो, गोया कि वो अल्लाह ताला से हया का हक अदा नहीं कर रहा है। चार चीजें हो गई, बता सकते हो चार चीजें? सर की हिफाजत जुड़े हुए आधा की, पेट की हिफाजत, और पेट से अल्लाह के रसूल ने जिस्म के दो हिस्से पहले ही बता दिए। डॉक्टर आज बताता है, इसके ऊपर का अलग डॉक्टर, इसके नीचे का अलग डॉक्टर, क्या कहे, ईएन, हाँ, ईएनटी, और नीचे वाला हमा यंत को अनिल हवा। डॉक्टरों को अब आया कि ऊपर का अलग नीचे का अलग डॉक्टर, और अल्लाह ने पहले ही इंसान को दो हिस्से बना दिए, ऊपर का अलग और नीचे का अलग। ऊपर वाले का काम अलग है, नीचे वालों का काम अलग है। आपने बयान फरमाया सर की हिफाजत, सर से जुड़े हुए आधा की हिफाजत, किससे हिफाजत, बुराइयों से, पेट की हिफाजत और पेट से जुड़े हुए आधा की हिफाजत, बुराइयों से हिफाजत, मुनकरात से, हराम चीजों से हिफाजत, और नंबर तीन, मौत को याद करो और कब्र में सड़ने गलने और मिट्टी में मिल जाने के बाद तुम्हारा क्या हशर होगा वो याद करो। नंबर तीन, चार, दुनिया की बहुत सारी वो सारी चीजें छोड़नी पड़ेंगी जो दीन में रुकावट है, बनती हैं। दुनिया को लेकर के चलो कहां तक, जहां तक दीन का में रुकावट न, जहां टकराव होने लगे, जहां दीन मुतासिर होने लगे, वहां दुनिया को पीछे कर दो, आखिरत को आगे। चार हो गई, मन फाला धालिका, अब आप क्या फरमाते हैं, मन फाला धालिका फकद इस्तहया मिन अल्लाह हक्कल हया।
जिसने इन चारों चीजों को कर लिया, जिसने इन चारों चीजों को अपना लिया, फकद इस्तहया मिन अल्लाह हक्कल हया, तो अल्लाह ताला से इतना हया किया जितना हया करने का हक था। यही वो चीज है कि अल्लाह रसूल ने फरमाया इस्तहयू मिन अल्लाह हक्कल हया, ए लोगो अल्लाह ताला से इतना हया करो जितना हया करने का हक है। क्या मतलब? हमेशा बुराइयों से अपने आप को बचाओ, और अकेले नहीं जिस्म के सारे आधा को बुराइयों गुनाहों से बचाओ। अल्लाह ताला सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। बाकी इंशाअल्लाह आइंदा अकुलु कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्ली दंबिन व अतूबु इलैह। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु।